अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आज की इस वीडियो में हम ये जो एक तावा गुड्डा है इसको रीस्टोर करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने एक पतंग रीस्टोर की थी 5.5 गिट्टी की, तो अब हम इसमें ये एक तावा गुड्डा रीस्टोर करेंगे। तो आप देख सकते हैं गुड्डे की कितनी हालत ख़राब है, हर जगह से फटा हुआ है। ये नीचे किसी ने इस पे पत्थर भी लगाए हुए हैं टेप से, और ये चमेड़ू बनाया हुआ था किसी ने, तार वगैरह भी लगी हुई थी इस पे। तो वो तो खैर फेंक दी तार निकाल के। तो यार अच्छा, एक चीज़ मैं पहले बता दूं, मेरी तबीयत कुछ ज़्यादा ठीक नहीं है, तो इसलिए मैं ज़्यादा बोल नहीं पाऊंगा और बस सीधा सीधा चीज़ें आपके साथ डिस्कस करूंगा इससे रिलेटेड, ठीक है। और उसके बाद फिर आप ठीक है खुद इसको घर पे बना सकते हैं। तो गुड्डों के इस गुड्डे के एक तावे के तीलों के साइजेस मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो गज का साइज़ है वो है 28 इंच 28 इंचेस, ठीक है। और इसके जो कमान का साइज़ है वो है 38 इंचेस। तो आप गुड्डे की मेजरमेंट्स लेके मैं पेपर को जोड़ूंगा इसमें और बनाता रहूँगा इसी हिसाब से। और फरमा भी जो है मैं इसी गुड्डे से उतारूँगा। अच्छा, एक चीज़ और ऐड कर दूँ, इस गुड्डे में जो इसकी कमान थी ना, वो मतलब बड़ी अजीब सी उसमें थी। एक साइड से ज़्यादा मुड़ी हुई थी, एक साइड से कम थी, तो इसकी कमान को ही मैंने छील के थोड़ा सा ठीक किया था। पेपर इसमें येलो, रेड और ब्लैक यूज़ हुए हैं, तो इसीलिए मैं एग्जैक्टली इसी को कॉपी करूँगा, मतलब डिज़ाइन चेंज नहीं कर रहा इसमें। जो डिज़ाइन इसका था उसी डिज़ाइन में इसको बनाऊँगा। तो बाकी यार वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। अच्छा, लास्ट वीडियो में मुझे कमेंट आया था कि यार साफ़ पेपर यूज़ किया करो। तो भाई साहब, मेरा बहुत सारा पेपर जो है ना वो ख़राब हो गया था। मतलब बीच में जितना टाइम निकला ना, इसमें बारिशें वगैरह हुई, कोई पानी पड़ता रहा, बहुत सारा पेपर ख़राब हो गया था। तो उसमें जो पेपर मेरे पास बच गया था तो वो कुछ इस हालत में था। जैसे अब ये ब्लैक वाला देख रहे हैं, इस पर भी काफ़ी पानी से ख़राब होता है, रेड वाले पे भी कहीं कहीं पानी के निशान है। तो अभी तक नया पेपर मैं लेके नहीं आया कहीं से। तो अगर वो जब नया पेपर लाऊंगा तो उसका ये कि आगे पतंगे बनाऊंगा 5 के, ठीक है। और बाकी ये कि जब तक ये पेपर चल रहा है इसी को चलाऊंगा 7-8 गुड्डों के लिए, क्योंकि ये पेपर भी ज़्यादा कोई हैवी किस्म का नहीं है, क्योंकि इसमें ना बड़ी पतंग बन सकती ना गुड्डे बन सकते हैं। ये सिर्फ 8 के लिए और एक तावे के लिए ये पेपर ठीक है। खैर बाकी फर्दर किसी का कोई क्वेश्चन हुआ तो मुझसे कॉमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। और बाकी आप आगे वीडियो को एंजॉय करें।